आ, खान साहब ने जिस तरह से कहा कि इस्तीफ़ा देने का फ़ैसला किया है और वो पार्लीमानी पार्टी से मशावरत भी करेंगे सिंध में भी पंजाब में भी और के पी के में भी खान साहब जो इन फैसला करेंगे हम खान साहब के साथ हैं हमें पता है कि खान साहब कौन सा स्टेप क्यों उठा रहे हैं और हमें उन पर मुकम्मल अहतमान है और हम समझते हैं कि ये रिजीम चेंज के बाद इस सिस्टम का हिस्सा रहने का कोई जवाब नहीं है तो हम तो अपने इस्तीफे पहले ही दे चुके हैं अपने पार्लीमानी लीडर खुरम जमान को तो ये जिस तरह से चाहें इस्तीफे जमा करा लें ये पीटीआई की अमानत है इमरान खान की अमानत है हम तो यहाँ पर एक घंटा भी रुकना नहीं चाहते एक करप्ट मकार फ्रॉडी लोग जो इस मुल्क कौम का पैसा लूट रहे हैं अभी भी आज भी इन्होंने हमें जो रेवेन्यू पे हमारी कॉल अटेंशन थी वो आने नहीं दी करप्शन पे आने नहीं दी सैलाब हो चुका है और चार महीने के बाद आज भी सैलाब जदगान के लिए हम बात करने को ये तैयार नहीं हैं इन्होंने इतनी करप्शन की है क्योंकि मैं समझता हूँ कि इसकी हम सख्त मजम्मत करते हैं और हम वेट कर रहे हैं खान साहब जिस दिन ऐलान करेंगे हम अगले लम्हे रिज़ाइन देंगे और इंशाल्लाह अपने घरों में बैठ कर वेट करेंगे ये कब इलेक्शन का अनाउंस करते हैं क्योंकि ये इलेक्शन होंगे तो दो तिहाई अक्सर से, से इन इमरान खान वजी हैं जा रहा है कानूनी तरीका तो ये है कि हाथ से लिखे हुए हाथ से लिखे हाथ तो ही लिखे हुए होंगे तमाम कानूनी तकाज़े पूरे होंगे इन